छींक को कोई नहीं रोक सकता है और रोकना भी मत, पर कभी कभी रोक लेना चाहिए, क्योंकि दुनिया में एक ऐसी भी लेडी है जो लगातार 976 डेज तक तो छींकती रह गई। मतलब अप्रोक्स 3 साल तक ये लेडी छींकती रह गई। अच्छा। और एक साल में इन्होंने 1 मिलियन टाइम्स तो छींक दिया है। और 13 दिसंबर 1981 को इन्होंने छींकना चालू कर दिया था और 15 दिसंबर 1983 को कम से कम छींक तो रुक गया। मतलब 7 जन्मों का छींक एक ही जन्म में निकाल दिया। और इस लेडी का नाम है डोना